हेलो गाइस, वेलकम बैक टू पीसी वाले यूट्यूब चैनल। एंड आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक 60,000 की पीसी बिल्ड के बारे में। ये जो पीसी बिल्ड मैं आपको बताने वाला हूँ ये केपेबल होगा आपको स्ट्रीमिंग करवाने की। प्लस मैं इसमें आपको वेरिएबल्स बताऊंगा कि आप सीपीयू अगर मैं जो बता रहा हूँ वो नहीं लेना चाहते, कोई और लेना चाहते हो तो कौन सा वाला आप ले सकते हो, क्यों ले सकते हो, तो वो सब चीज़ें मैं इसके अंदर ऑल्टरनेटिव्स भी बताऊंगा। सो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। ये ना केवल स्ट्रीमिंग के केपेबल होगा, ये एडिटिंग के केपेबल होगा, ये आपका जो है वो आप अगर गेमिंग करना चाहते हैं तो ये गेमिंग के भी कैपेबल होगा। इवन अगर आप 1080p 144 हर्ट्ज की गेमिंग करना चाहते हैं, आप एक 1080p 144 हर्ट्ज का मॉनिटर लेके बैठे हुए हैं, ये पीसी आपको वो करवा देगा। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि चैनल का जो है वो लाल बटन सब्सक्राइब का वो दबा दो, उससे चैनल को सपोर्ट मिलता है। और अगर आपने पहले से दबाया हुआ है तो देन घंटे के आइकन को दबा दो, और वो भी दबाया हुआ है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए अमेजोन के लिंक से जो है वो शॉपिंग कर सकते हो, उससे चैनल को सपोर्ट मिलेगा। एंड वीडियो में मेंशन सारे प्रोडक्ट जो है वो डिस्क्रिप्शन में मेंशन रहेंगे, तो वहां से शॉपिंग करोगे या फिर अमेजोन के एफिलिएट्स लिंक से अगर मेरा आप शॉपिंग करते हो तो चैनल को सपोर्ट मिलेगा। कुछ भी खरीदो, चड्डी, बनियान, सीपीयू, जीपीयू, ग्राफिक कार्ड, एसएसडी, जो मर्जी खरीदो, ठीक है। तो बढ़ते हैं अपने सीपीयू की तरफ। सीपीयू मैं यहाँ पे चूज कर रहा हूँ Ryzen 5 3600 लेजेंडरी सीपीयू, 6 कोर 12 थ्रेड, बट ऑल्टरनेटिव्स के लिए आप यूज कर सकते हो Ryzen का 7, Ryzen 7 पिछली जनरेशन का, Ryzen 7 2700, या फिर अगर आपको 2700X मिल जाता है सस्ते में तो देन आप 2700X भी यूज कर सकते हो। कई जगहों पे सस्ते में Ryzen 7 2700 मिल रहा है, आप उसको ले सकते हो। ईजिली आपको जो है वो सेम प्राइस के आसपास देखने को मिल जाएगा। 8 कोर्स है, नंबर ऑफ कोर्स ज़्यादा है, तो एटलीस्ट आपको जो है वो, आप अगर एडिटिंग में आपका मेन फोकस आपका एडिटिंग है, गेमिंग आप कैजुअली करते हो, मेन काम एडिटिंग का है। वैसे तो एडिटिंग में आपको 3600 के साथ भी दिक्कत नहीं होगी, बट स्टिल कुछ सिनेरियोज में आपको ज़्यादा कोर्स जो है वो, नंबर ऑफ कोर्स जो उसके अंदर ज़्यादा है वो हेल्प करेंगे। या फिर फॉर एग्जांपल आप स्ट्रीमिंग करो, अब स्ट्रीमिंग में तो मैं आपको ये रिकमेंड करूँ कि आप जीपीयू एनकोडिंग यूज़ करो। बट अगर फॉर एग्जांपल तुमको कुछ अच्छी स्ट्रीमिंग करनी है, अच्छी क्वालिटी चाहिए, आप सीपीयू एनकोडिंग यूज़ करना चाहते हो, देन वहाँ पे आपको वही 8 कोर्स 16 थ्रेड्स काम आएंगे। तो मे बी आपके कुछ रिक्वायरमेंट्स हो जहाँ पे आपको हाई कोर काउंट्स, या फिर आपको एक ऐसी स्पेसिफिक एप्लीकेशंस यूज़ करते हो जो हाई कोर काउंट से बेनिफिट करती हैं, आप Ryzen 7 2700 की तरफ जा सकते हो। या फिर मे बी हो सकता है आपका बजट कम हो, आप 60,000 का पीसी बिल्ड नहीं कर सकते, आप 50,000 का कर सकते हो। देन उस कंडीशन में मैं आपको रिकमेंड करूँगा, आप चाहो तो या तो Ryzen 5 3500 या फिर एक और अल्टरनेटिव है Ryzen 5 2600, उसकी तरफ बढ़ सकते हो। 2600 भी जो है, या फिर 2600X आपको सस्ते में मिल जाता है, वो भी एक काफ़ी अच्छा ऑल्टरनेटिव है, आप चाहो तो उसकी तरफ जा सकते हो। जो ग्राफिक्स कार्ड, जो कंपोनेंट्स मैं इसमें मेंशन करने वाला हूँ उनके साथ इजीली कंपैटिबल रहेगा एंड बहुत बढ़िया परफॉर्म करेगा। बढ़ते हैं अपने मदरबोर्ड की तरफ। मदरबोर्ड मुझे बताने की जरूरत नहीं है, अगेन मैं वही रिकमेंड करूंगा, MSI का B450 मोटार। नाउ टॉमहॉक मैं रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ, अगर टॉमहॉक आपके बजट के अंदर आता है आप टॉमहॉक ले सकते हो। मैं रिकमेंड कर रहा हूँ मोटार, क्योंकि मोटार सेम VRM के साथ आता है, बस ये है कि इसका साइज जो है वो छोटा है। टॉमहॉक जो है वो फुल साइज का है, 80X मदरबोर्ड है, ये M80X मदरबोर्ड है। अगर आपको फुल साइज का मदरबोर्ड चाहिए तो आप टॉमहॉक ले सकते हो, या फिर अभी आपके लिए मोटार या फिर मोटार मैक्स, अगर आपको प्री अपडेटेड बायोस चाहिए तो आप मोटार मैक्स ले सकते हो B450 MSI की तरफ से। उसमें कोई इशू नहीं आने वाला, 8,000 के आसपास आपको जो ये मदरबोर्ड इजीली देखने को मिल जाएगा। नाउ बढ़ते हैं अपने रैम की तरफ। तो रैम हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं कॉर्सेयर की तरफ से 8 GB की 2 स्टिक्स, 16 GB इजीली, मोर देन इनफ। कोई भी AAA टाइटल ले लो, कोई भी गेमिंग ले लो, नॉर्मल आप वीडियो एडिटिंग करते हो, आपको 16 GB मोर देन इनफ पड़ेगा, कोई इशू नहीं आएगा। स्ट्रीमिंग कर रहे हो चाहे गेमिंग कर रहे हो, एंड आपको 16 GB कोई दिक्कत नहीं देने वाला। बात करते हैं स्टोरेज डिवाइसेस की, तो स्टोरेज डिवाइसेस में जो है वो हम यूज करने वाले हैं यहाँ पे एक 240 GB की SSD एंड एक 1 TB की हार्ड ड्राइव। प्रीटी कॉमन, किसी भी ब्रांड की SSD ले सकते हो जो आपको अच्छी डील में मिल जाए, किंगस्टन की या फिर एडेटा की 640 या 620 ऐसी कुछ नाम है उसका, वो इजीली बहुत सस्ते में आपको दिख जाएगी। किंगस्टन वाली आपको काफ़ी सस्ते में मिल जाएगी, क्रूशल की आपको काफ़ी सस्ती मिल जाएगी। बाकी आप सैमसंग की जाओगे तो वो थोड़ी महंगी पड़ती हैं, बट अगेन डे टू डे लाइफ में आपको उनकी रीड राइट स्पीड में इतना अंतर देखने को नहीं मिलेगा। डे टू डे नॉर्मल यूजेज में आपको इतना अंतर देखने को नहीं मिलेगा, तो आप क्रूशल या फिर आपका किंगस्टन, इन सब की SSDs आप जा सकते हो। बाकी हार्ड ड्राइव में आप सीगेट की ले लो या WD, जो आपको अच्छी मिले, अच्छी डील में मिले, सस्ते मिले, जो अच्छी लगे, जिस ब्रांड पे आपको ज़्यादा भरोसा हो आप ले सकते हो। बात करते हैं ग्राफिक्स कार्ड की, जो कि मेन इंपॉर्टेंट पार्ट है, वो मैं यहाँ पे रिकमेंड कर रहा हूँ 1660। बट मेरे साथ बने रहिए, मैं आपको ऑल्टरनेटिव भी बताऊंगा। 1660 में यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि वो इजीली आपको 18,000 के आसपास देखने को मिल जाता है, उल्टा 18 से कम में ही मिलता है, 16
17.5 डिपेंडिंग ऑन द मॉडल आपको इजीली इतने के प्राइस में मिल जाएगा 1660। आप 1660 सुपर की तरफ भी जा सकते हो अगर आप थोड़ा कंपोनेंट्स के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करने को तैयार हो। अगर आप SSD बाद में अपग्रेड कर सकते हो, बाद में ले सकते हो कुछ महीने बाद, देन SSD फिलहाल के लिए छोड़ दो, 1660 सुपर ले लो, आपको ग्राफिक्स परफॉर्मेंस में इंक्रीज देखने को मिल जाएगा। बट मैं यहाँ पे उस बंदे को लेके चल रहा हूँ जो कि एक ही बारी में बिल्ड करेगा। अगर आप कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं, बाद में अगले महीने ले सकते हैं SSD, या अगले के अगले महीने ले सकते हैं, देन SSD फिलहाल के लिए छोड़ दो, 2 महीने इंतजार कर सकते हो, एक अच्छा ग्राफिक्स कार्ड ले लो, बहुत सारी चीज़ें हैं। 2060 ले सकते हो तुम, अगर तुम कुछ कॉम्पोनेंट्स के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करने को तैयार हो तो बाद में ले लेना या कुछ ऐसा कर लेना, तो तुम जो है वो ईजिली थोड़ा ऊपर नीचे कर सकते हो कंपोनेंट्स के साथ। नाउ ये कई टाइटल्स में आपको 1080p 100+ FPS की गेमिंग करवा देगा इजीली। मॉडर्न AAA टाइटल में जो भी लेटेस्ट गेम्स आ रहे हैं इनके अंदर आपको इजीली 1080p 60 FPS, इजीली 1080p 75+ FPS डिपेंडिंग ऑन द गेम आपको इजीली मिल जाएंगे। हाई टू अल्ट्रा सेटिंग्स इजीली, मतलब 1660 ग्राफिक्स कार्ड की परफॉर्मेंस से आप जो है वो वाकिफ होंगे। मैंने बेंचमार्क भी डाले मेरे चैनल पर, अगर आपने नहीं देखा तो जाके देखो। प्राइजेस जो है वो इसकी काफ़ी कम हो चुकी हैं। और अब बात करते हैं इसके कैबिनेट की। तो ना कैबिनेट मैं रिकमेंड कर रहा हूँ कॉर्सर का स्पेक डेल्टा, 3 पंखों के साथ, 8GB पंखों के साथ इंक्लूडेड आता है। पावर सप्लाई श्राउड कॉर्सर जैसे ब्रांड की तरफ से, तो एक अच्छी चीज़ है, मतलब कि प्री इंक्लूडेड फैंस के साथ आ रहा है, अच्छी खासी चीज़ें हैं। लेकिन अगर तुम में से किसी का बजट कम है तो वो MSI का आई थिंक मैग 100R करके कैबिनेट आता है, आप उसकी तरफ जा सकते हो। या फिर आई थिंक कूलर मास्टर का TD 500 कैबिनेट आता है, उसकी तरफ जा सकते हो। बट लेकिन मैं यहाँ पे कॉर्सर का स्पेक डेल्टा रिकमेंड कर रहा हूँ। आप चाहो तो अपनी मर्जी से फ्लेक्सिबल हो सकते हो, जो तुम्हें अच्छा लगे, जिसकी तुम्हें सेक्सीनेस पसंद आए जिस कैबिनेट की, तुम उसकी तरफ जा सकते हो। बाकी सारे कंपोनेंट्स को पावर देने के लिए मैं नॉर्मल अपनी वही पुरानी फेवरेट VS 450 रिकमेंड करूँगा। अगर तुम फ्यूचर में अपग्रेड करने का सोच रहे हो, तुमने कुछ बड़ा ग्राफिक कार्ड लगाना है, CPU लगाना है, देन तुम किसी अच्छी पावर सप्लाई लाइक CX 650 या फिर 550 उसकी तरफ अपने अकॉर्डिंगली शिफ्ट हो जाओ। ठीक है, अगर तुमने यही PC बिल्ड करना है, 3-4 साल तक छोड़ देना है, नहीं कुछ अपग्रेड करना, देन VS 50 इज मोर देन इनफ आपके लिए। कुछ भी आप लगा लो, चला लेगी VS 450। तो यहाँ पे जो है वो अपने का पूरा PC बिल्ड जो है वो इवन 60,000 से कम में हो रहा है। मैं यहाँ पे अमेजोन के प्राइसेस आपको रिकमेंड कर रहा हूँ। बट अगर आपको अमेजोन से बाय नहीं करना है, आपको जो है वो कहीं और से बाय करना है, तो आप जो है वो या तो अमेजोन के डिस्क्रिप्शन के लिंक से मेरे बाय कर सकते हो। लेकिन अगर आप अमेजोन से बाय नहीं करना चाहते हो किसी वजह से, तो आप superclockpcs.in जैसी वेबसाइट जो है इनसे बाय कर सकते हो। यहाँ पे भी आपको सेम कॉम्पोनेंट्स मिल जाएंगे। जो भी मैंने प्रोडक्ट्स मेंशन करे हैं ये आपको अच्छी रीजनेबल प्राइस पे मिलेंगे। ऑल ओवर इंडिया जो है वो डिलीवरी फ्री है, तो आप जो है वो वहाँ से बाय कर सकते हो अगर आपको अमेजोन से बाय नहीं करना तो। वरना अमेजोन से तो आप बाय कर ही सकते हो। बाकी सुपरक्लॉक पीसी जैसी कुछ साइट्स हैं जहाँ से आप बाय कर सकते हो। वहाँ पे अगर आपको प्री बिल्ड पीसी चाहिए, अगर आपको बिल्ड नहीं करवाना है, फॉर एग्जांपल आपको असेंबल करने में डर लगता है, या पेरेंट्स बोल रहे हैं कि तू कुछ ख़राब कर देगा, तू जो है वो कंप्यूटर्स को ढंग से लगा नहीं पाएगा, उनके पार्ट्स को तू डैमेज कर देगा, देन आप superclockpcs.in से जो है वो ये अपने कंपोनेंट्स उनको मैसेज कर दो कि मुझे ये कंपोनेंट्स चाहिए, वो फ्री में आपके घर में डिलीवर कर देंगे। एंड उसके अंदर विंडोज़ भी पहले से इंस्टॉल मिलेगी। हालांकि की आपको विंडोज़ की खरीदनी पड़ेगी, वो एक्टिवेटेड नहीं होगी विंडो, बट विंडो इंस्टॉल करने का आपका झंझट चला जाएगा। तो प्री इंस्टॉल विंडोज़ पूरा असेंबल्ड, फुली असेंबल्ड सिस्टम, आपको बस कुछ नहीं करना, आपको बस अपने स्टीम का अकाउंट लॉगिन करना है, गेम डाउनलोड मारने हैं और सिर्फ गेम खेलना शुरू कर देना। तो आप चाहो तो वहाँ से ये सब काम करवा सकते हो, या फिर आपको खुद DIY, खुद ही आप जुगाड़ू आदमी हो, आपको खुद ही CPU लगाना, GPU लगाना, मदरबोर्ड लगाना, जो कि एक अच्छी चीज़ है। अगर आप वो करना चाहते हो तो आप इंडिविजुअल पार्ट्स जो है वो superclockpcs.in जैसी वेबसाइट से या फिर अमेजोन से जो है वो कहीं से भी बाय कर सकते हो। अमेजोन, फ्लिपकार्ट, जहाँ से तुमको मिल जाए, ठीक है, वहाँ से आप लोग जो है वो इंडिविजुअल पार्ट लेके बाय कर सकते हो। ना ये PC ना इसके अंदर मैंने तुम्हें कुछ ऑल्टरनेटिव्स भी बताए थे, लाइक CPU, GPU, ये सब जो तुम ऊपर नीचे कर सकते हो। एक पार्ट जो है वो अगर तुम्हें सस्ता लेना है, फॉर एग्जाम्पल जैसे अगर तुम्हारी कुछ ज़्यादा हाई रिक्वायरमेंट्स नहीं है, जैसे फॉर एग्जाम्पल तुम जो है वो एस्थेटिक्स के ज़्यादा फैन नहीं हो, तो तुम एक नॉर्मल सा नॉन RGB कैबिनेट ले सकते हो, जिसके अंदर पंखे या तो ना आते हो और तुम उसके अंदर नॉन RGB फैंस इंक्लूड कर लो, या फिर एक ऐसा कैबिनेट ले लो जिसके अंदर इतनी RGB ना हो जो कि तुम्हें सस्ता पड़ जाएगा। तो इस तरीके से तुम जो है वो चीप आउट कर सकते हो एंड अपने ग्राफिक्स कार्ड को अपग्रेड मार सकते हो कि फॉर एग्जांपल 1660 से 1660 सुपर ले लो। 1660 सुपर से 2060 में तो बहुत बड़ा जंप हो जाएगा, बट 1660 Ti, हालांकि 1660 सुपर और 1660 Ti में उतना फ़र्क है नहीं, बट स्टिल थोड़ा अगर तुमको सेफ साइड रहना है तो तुम ये सब कर सकते हो। तो ये सब का सब जो है वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या करना चाहते हो अपने PC के साथ। मैंने सारे ऑप्शंस बता दिए, डिस्क्रिप्शन में सारे पार्ट्स के लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मेंशन रहेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, अपने दोस्तों को शेयर एंड कमेंट करना अपने व्यूज़ इस PC बिल्ड पे वो करना ना भूले। धन्यवाद, बाय बाय, टेक केयर गाइस।